नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सारे स्वस्थ होंगे और योग कर रहे होंगे। आज का जो टॉपिक है वो मैं बताने वाला हूँ कराटे। ये स्नोरिंग होता क्यों है और कारण क्या है, अगर होता है तो हम इसको रोक कैसे सकते हैं योग में आयुर्वेद में। सीधी सी बात है कि अगर आप कराटे ले रहे हो और आपके बगल में जो व्यक्ति सो रहा है वो इरिटेट हो जाएगा, तो एक समस्या है और एक बीमारी भी है। आपको अंत में बताऊंगा इस बीमारी का नाम क्या है। पहले हम बताते हैं एक ही कराटे होता क्यों है। दोस्तों, आपको पता है जब आप सो जाते हो तो आपका जो फुट पाइप है उसके अंदर वायु संकुचित हो जाता है, यानी श्रिंक होने लगता है, जिससे प्राणवायु की गति बढ़ जाती है क्योंकि वो थोड़ा सा पतला हो जाता है। मुख्य कारण इसका क्या है? मानसिक और शारीरिक तनाव, बहुत ज्यादा थक जाना, शारीरिक या मानसिक श्रम करके नींद पूरी नहीं लेना। इसके बाद मोटापा तो इसका मूल कारण है, और बहुत ज्यादा थकावट फील होना, बॉडी के अंदर हमेशा थकावट जैसा हमेशा रहना। तो अब हम आते हैं कि इसका उपाय क्या है। अदरक और शहद का आप सेवन करो काढ़े के रूप में, चाय के रूप में। अनानास, केला और संतरे का आप प्रतिदिन सेवन करें, लंच से पहले या ब्रेकफास्ट के बाद। शहद में 1-2 बूंद जैतून का तेल लगा करके सेवन करें। अब आते हैं योग में क्या करना आपने। सबसे पहले तो मोटापा कम करो। अगर रात को आप सो नहीं पाते हो, किसी कारणवश आप रात को पूरी नींद नहीं लिए, तो दिन में प्रयास करो 1-2 घंटे लेट जाओ। बेशक नींद न आए, आप लेट जाओ, इसमें भी काफी मदद करेगा। और आते हैं हम, जो व्यक्ति 5 से 7 मिनट प्रतिदिन कपालभाति का अभ्यास करेगा और ऊंचाई प्राणायाम का अभ्यास करेगा, उसको तो कराटे आएगा ही नहीं। जल नीति भी आप कर सकते हो, जिसमें हम नोस्टल के थ्रू इसका यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा आप गरिष्ठ भोजन छोड़ दो, तामसी भोजन छोड़ दो, कराटे नहीं आएगा। पॉजिटिव थॉट्स रखो। इसी के साथ हम इस कराटे का निदान आपको बताया, बड़ा आसान है। आप योग करो, मस्त रहो और हंसते रहो। नमस्कार।